सर्व सन्मान्य मान्यवर आणि समोर उपस्थित विराट या माझ्या माता भगिनींचा महासागर इथं म्हटलेला आहे मी आपल्या सगळ्यांना मनापासून धन्यवाद देतो मनापासून आपल्याला शुभेच्छा देतो लगातार म्हणजे आता मला वाटतं आतापर्यंतचे सगळे रेकॉर्ड आपल्या या लखपती दिदी संमेलनाच्या माध्यमातून आपणच तोडलेले आहेत सगळे विक्रम मोडीत काढले सगळीकडे महिलाच महिला आहेत महिला डोळे नजर पोचत नाही इकडे समोर इकडे माझ्या माता भगिनी उपस्थित आहे मी पुन्हा एकदा आपलं स्वागत करतो आपल्याला खूप खूप धन्यवाद देतो लगातार तिसरी बार हमारे देश की बागडोर संभालने वाले आज तक के सबसे यशस्वी और लोकप्रिय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जलगांव की इस पवित्र भूमि पर महाराष्ट्र की जनता की ओर से मैं हार्दिक स्वागत एवं अभिनंदन करता हूँ बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं आज इत जमले लखपति दीदी देखी मनाप स्वागत कर दो आज खास आनंद सोहळा आहे जळगाव ही सोन्याची भूमी आहे जळगावचं सोनं हे अस्सल बावन कशी असत इथं जमलेल्या माझ्या लाडक्या बहिणी देखील सोन्यापेक्षाही सरस आहेत आणि म्हणून आम्हाला त्यांचा अभिमान आहे आज स्वर्ण भूमी परदिजी का प्रेरणादायक संबोधन सुनने का सुवर्ण अवसर भी आम्ही मुझे अत्यंत खुशी आहे की मोदीजी आज ऐसे मौके पर आए हैं जब यहाँ पर 11 लाख हमारी दीदी लखपति तो बन जाएगी और मुख्यमंत्री माझी लड़की बहन योजना के तहत एक करोड़ से भी अधिक बहनों के खाते में पहले दो किस्त जमा करने का काम भी आपके मार्गदर्शन में अपनी सरकार ने किया है बाकी बहनों के अकाउंट में जल्दी रकम जमा कर दी जाएगी या योजनेमुळे बहिणींच्या त्यांच्या चेहऱ्यावरचा आनंद फुलला आहे राज्यातल्या या बहिणी सरकारला भरभरून आशीर्वाद देत आहे तीन मोफत सिलेंडर देणाऱ्या अन्नपूर्णा योजना देखील सुरू केली के मुलींना उच्च शिक्षण मोफत करण्याचाही निर्णय आपल्या सरकारने घेतला आहे लखपती योजना अनेक कुटुंबांना आधार दिला आहे महिलांच्या सर्वांगीण विकासालाच आपलं सरकार सर्वोच्च प्राधान्य देत आहे इस देश की महिलाएं सशक्त, सक्षम और आत्मनिर्भर बने यह सपना न सिर्फ मोदी जी ने देखा है बल्कि उसे मोदी जी ने साकार भी कर दिया है पिछले दस साल में भारत के ग्रामीण इलाकों की दस करोड़ से ज्यादा महिलाएं खुद के पैरों पर खड़ी हुई है यानी आत्मनिर्भर हुई है और महिलाओं को आत्म सम्मान भी मिल चुका है उज्ज्वला योजना जनधन योजना महिलाओं के जीवन में अभूतपूर्व परिवर्तन लाया है नई लोकसभा में आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने पहले प, पहला बिल नारी वंदना का पारित किया है महिलाओं के लिए राजनीति में आरक्षण को लेकर पहले केवल चर्चा होती थी मोदी जी ने वह करके दिखाया है उनका नाम मोदी जी है मनुन अपने सगैंती मना पास धन्यवाद देता तो स्वयं सहायता बचत गटों से जुड़ी एक करोड़ लखपति दीदी आज अपने बलबूते पर अपने परिवार का पालन पोषण कर रही है आज महाराष्ट्र ने मुख्यमंत्री महिला सशक्तिकरण योजना शुरू कर सही अर्थ से प्रधानमंत्री जी का सपना साकार करने की शुरुआत की है आज इथून संपूर्ण देशातल्या सेल्फ हेल्प ग्रुप दोन हजार पाचशे कोटी रुपये रिव्हॉल्विंग फंडचं देखील वाटप मोदीजींच्या हस्ते होत पाच हजार कोटींचं आर्थिक सहाय्य केलं जाणार आहे मला हे सांगायला आनंद वाटतो की देशातल्या तीन कोटी लखपती दिदीमध्ये महाराष्ट्रातल्या देखील पंचवीस पन्नास लाखांपेक्षा जास्त दिदी लखपती झालेल्या असतील याचंही समाधान या महाराष्ट्राला आहे लखपती दिदी सारखी क्रांतिकारी योजना प्रगत देशातल्या महिलांच्या सर्वांगीण विकासात पथदर्शी ठरेल यात शंका नाही आणि म्हणून उमेद अभियानाच्या चौसष्ट लाख कुटुंब आणि साडेसहा लाख सेल्फ हेल्प ग्रुप काम करत आहेत आणि म्हणून आज पंचवीस हजार पाचशे तीस कोटींची बँक कर्ज आणि अभियानामार्फत एक हजार आठशे अठरा कोटी एवडा समझाए निधि अनेक भगिनी पुड़ाकार उन छोटे मोटे उद्योग करता है अमेजॉन फ्लिपकार्ट अशा ई कॉमर्स प्लेटफॉर्म वजारपेट उपलब्ध करते हम सभी के स्रोत आदरणीय नरेंद्र मोदी जी कल ही पोलैंड और यूक्रेन की यात्रा से लौटे हैं इस सफल यात्रा को अंतरराष्ट्रीय मीडिया ने भी काफी सराह है इतनी लंबी यात्रा के बाद भी प्रधानमंत्री जी के चेहरे पर कोई थकान नहीं है उनकी यही असीम ऊर्जा हम सब लोगों को प्रेरणा देती है उनसे प्रेरित होकर राज्य के विकास के लिए दिन रात मेहनत कर रहे मोदी जी हमेशा कहते हैं अगर देश को महाशक्ति बनना है तो महिलाओं की भागीदारी बहुत जरूरी है महिलाओं के सक्षम बनाना बहुत जरूरी है मुझे पूरा यकीन है कि देश की महिला सशक्तिकरण के इस प्रयास में प्रधानमंत्री मोदी जी हमेशा महाराष्ट्र के साथ भी खड़े रहे हैं पिछले दो साल में केंद्र सरकार ने हमारे राज्य को बहुत कुछ दिया है महाराष्ट्र के लिए गेम चेंबर चेंजर साबित होने वाले छिहत्तर हजार करोड़ के वार्ड पोर्ट को मंजूरी दी है पिछले हफ्ते थाने और पुणे मेट्रो के काम को भी मंजूरी दी है मुझे यकीन है इसी तरह मोदी जी का पूरा समर्थन एवं सहयोग महाराष्ट्र के विकास को मिलता रहेगा मोदी जी के नेतृत्व में हमारा लक्ष्य किसानों की आय दुगनी करना है मैं माननीय प्रधानमंत्री जी मोदी जी से अनुरोध करता हूँ मूल्य स्थिरीकरण निधि योजना के तहत बफर स्टॉक के लिए ब्याज की खरीद के संबंध में मूल्य नीति पर विचार करें इसके अलावा कपास सोयाबीन उत्पादन किसानों की मांगों पर भी निश्चित विचार करेंगे और दूध के बारे में भी सोचेंगे राज्य में सूखे स्थिति दूर करने के लिए राज्य सरकार नदी जोड़ परियोजना को बढ़ावा दे रही और नीति आयोग की बैठक में भी आदरणीय प्रधानमंत्री जी ने कहा था कि राज्य सरकार नदी जोड़ प्रकल्प को आगे बढ़ाए वैन गंगा पैन गंगा नलगंगा नल जैसे देवेंद्र जी ने कहा है। के साथ साथ मराठवाड़ा वाटर ग्रिड की महत्वाकांक्षी योजना को आगे बढ़ाने के लिए केंद्र सरकार मदद करे कोकन के बारे में भी केंद्र सरकार जरूर विचार करेगी और इसलिए मैं उनको बहुत बहुत धन्यवाद देता हूँ मैं इतना ही कहूंगा कि तो पंक्तिया मैं प्रधानमंत्री जी के लिए कहता हूँ प्रधानमंत्री पद पे है मोदी इसलिए देश की महिला है हो गई लखपति दीदी मोदी जी का है यही प्रयास सक्षम महिला और उसका विकास विरोधी पार्टी वाले बोल रहे थे मोदी जी के पार्टी हारी पर तीसरी बार प्रधानमंत्री बनके मोदी जी पढ़े सब पे भारी और उनके पीछे थी जनता सारी और सबसे आगे थी ये देश की नारी धन्यवाद जय हिंद जय महाराज और एक दुखद घटना कल घटी यहाँ पर 25 लोग यहाँ पर जब काठमांडू गए थे उनकी दुर्भाग्यपूर्ण उनकी मौत हुई है उनके परिवारजन के दुख में हमारा नमस्कार मित्रांनो आपण बघत आहोत मोदी यांच्या भाषणामधून त्यांनी काय उल्लेख केला आणि एकनाथ शिंदे यांच्या बद्दल काय बोलले आणि एकनाथ शिंदे त्यांच्याबद्दल काय बोललेत तर ते बघणार आहोत तर ते बोललेत की एकनाथ शिंदे यांनी सर्व घोषणा देत त्यांनी आपल्या भाषणाला सुरुवात केली आणि ते जळगावच्या भाषणामध्ये बोलले होते की आपल्यामध्ये सर्व रेकॉर्ड लखपती या घोषणेमधून आपण सगळे रेकॉर्ड तोडलेले आहेत आणि असे एकनाथ शिंदे बोलत होते आणि ते बोलत होते की इकडे तिकडे पाहून असं वाटते की माझ्या माता भगिनी संपन संपत नाही अशा प्रकारे माझ्या भाषणाला आलेल्या आहेत आणि आपल्या भाषणा माध्यमातून सर्व आपल्या निवडणुकीबद्दलही आपण बोलू शकतो की आपणच येऊ शकतो असंही त्यांनी आपल्या भाषणामधून सांगितलं